अब गाइस आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं फनी साउंड इफेक्ट जो आप यूज कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर। कॉपीराइट फ्री है, आपको फनी साउंड इफेक्ट बहुत सारे मिलते नहीं है, तो आज सभी फनी साउंड इफेक्ट आपको मिलने वाले हैं। अब गाइस इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और ये सभी कॉपीराइट फ्री है, इन पर आपको कोई क्लेम नहीं मिलेगा, चाहे आप इन्हें इंस्टाग्राम की रील्स में यूज करो या यूट्यूब वीडियो में यूज करो। अब गाइस देखिए आपको ये डाउनलोड कहां से करने हैं, तो गाइस यूट्यूब पर से नहीं करने हैं, ऑडियो लाइब्रेरी से नहीं करने हैं, किसी वेबसाइट से नहीं करने हैं, ये एप्लीकेशन से करना है। तो जिस एप्लीकेशन का नाम है नाइजीरिया कॉमेडी फनी साउंड पैक, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको डाउनलोड करना है और साउंड पैक को कैसे डाउनलोड करना है आपको। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। अब गाइस आप देख सकते हो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। जैसे ही आपके सामने एप्लीकेशन आती है आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस मैं अभी आपको दिखाता हूँ किस तरह से आपको, सबसे पहले आप इनको सुन लीजिए, उसके बाद आप इस तरह से सुन सकते हैं। यहाँ पर सभी जाते हैं। अब इसके बाद गाइस आपको इनको डाउनलोड कैसे करना है, देखिए सबसे पहले आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपको मिलता है, देखिए डाउनलोड सक्सेसफुल साउंड इफेक्ट वाज सक्सेसफुली सेव टू योर ऑडियो डायरेक्टरी ऑडियो साउंड इफेक्ट ओपन माय फाइल्स फ्रॉम। तो इस पे आपको डिसमिस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर ऐड आ जाता है, इस एड्स को आपने क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद गाइस आपको अभी यहाँ पर फाइल मैनेजर में जाना है और यहाँ पर आपको देखना है क्या आपका साउंड इफेक्ट डाउनलोड हुआ है या नहीं। तो आपको यहाँ पर सभी साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं, बहुत सारे यहाँ पर, और सभी यहाँ पर ये कॉमेडी चैनल्स के लिए हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। अभी मैं इसको आपको सुना के दिखाता हूँ। तो अभी गाइस आप देख सकते हो गाइस इसी तरह से यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट है जो कि अभी आप देख सकते हो। गाइस यहाँ पर इतने साउंड इफेक्ट है कि आप यूज़ कर सकते हो अपनी कॉमेडी वीडियो में बहुत ज़्यादा तरीके से। तो बहुत ही ज़्यादा साउंड इफेक्ट यहाँ पर मिल जाते हैं आपको, 150 से 200 साउंड इफेक्ट यहाँ पर आपको कॉमेडी फनी साउंड इफेक्ट मिलते हैं। तो आई होप आपको सभी फनी साउंड्स मिल गए होंगे। अब आई होप आपको ये वीडियो काफी पसंद आएगी। पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, यहाँ पर आपको चैनल कंटेंट मिलता है।